तो क्या हाल चाल है दोस्तों। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आपके पास में भी Vivo Y31 5G डिवाइस है और आपके फ़ोन में यहाँ पर किसी भी तरह की वॉल्यूम की प्रॉब्लम आ रही है, आपको फेस करने के लिए मिल रही है, तो आप उसको कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको बताने वाला हूँ आज की इस वीडियो में। तो वीडियो के एंड तक जरूर से बने रहना। तो सबसे पहले आप लोगों को अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन कर लेना होगा। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर सर्च करना होगा मोनो, MONO। तो देख सकते हो जिस टाइप से मैंने यहाँ पर टाइप किया, आपको सेम टू सेम यही टाइप करना होगा, MONO। इसके बाद में आपको यहाँ पर लिखा मिल जाता है मोनो ऑडियो। तो आप लोगों को इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। तो आपको लिखा मिलता है मोनो ऑडियो, आप लोगों को इसको ऑन कर देना होगा। और इसके बाद में लिखा मिलता है ऑडियो बैलेंस, तो आप लोगों को उसको लेफ्ट साइड और राइट साइड करके चेक कर लेना कि आपको अच्छा वॉइस कहाँ पर मिल रहा है, उसी जगह पर आपको यहाँ पर छोड़ देना होगा। इसके बाद में आपको यहाँ पर एक और सेटिंग करना होगा। इसके बाद में आपको यहाँ बैक आना है। बैक आने के बाद में आपको यहाँ पर नीचे की तरफ में आना होगा और आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, देख सकते हो लिखा हुआ है साउंड एंड वाइब्रेशन। आप लोगों को इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर नीचे लिखा मिल जाता है ऑडियो बूस्टर, ये आपके फोन में ऑफ होगा और आप यहाँ पर देख सकते हो वॉल्यूम बटन को प्रेस करके ये भी जो आपका वॉल्यूम बार है सिर्फ 100% तक जा रहा है। लेकिन अगर आप इस ऑडियो बूस्टर को ऑन कर देंगे तो ये वॉल्यूम बार जो दे रखा है आपको यहाँ पर बटन दबाने में ओपन होकर आता है, ये आपका 200% तक पहुंच जाता है। तो आपको इस प्रकार से जो भी आपके फोन में वॉल्यूम प्रॉब्लम है उनको ठीक कर सकते हो।